Hello students, welcome to our YouTube channel. We are discussing Class-8 Odisha Adarsh Vidyalaya Science Chapter number 5 Conservation of Plants and Animals. तुम्हारा हाफ ईयरली एग्जाम रे ये चैप्टर नंबर 5 आसो एंड यू विल हैव योर एग्जाम ऑन 19th October आफ्टर द पूजा वेकेशन. तेणु ये चैप्टर को डिस्कस करछंती. ये चैप्टर आम ए पर्यंत डिस्कस कर सारे. इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस रेड डाटा बुक. ओके, let's start. Professor Ahmad explains about Red Data book to the children. प्रोफेसर अहमद बच्चों को रेड डाटा पुस्तक के विषय में समझाते हैं. जो प्रोफेसर अहमद अच्छा पिलाମାନଙ୍କୁ से बुझे दियंती कि रेड डाटा बुक कौन अटे. ही टेल्स देम दैट से को कहती जे देन एठारु स्टार्ट हो. ओके, रेड डाटा बुक इज द सोर्स बुक which keeps a record of all the endangered animals and plants. एटा रेड डाटा बुक डेफिनेशन एटा को अंडरलाइन कर दबा. मीन्स रेड डाटा बुक वह पुस्तक है जिसमें सभी संकटापन्न स्पेसीज का रिकॉर्ड रखा जाता है. जैसे सब संकटापन्न बा विलुप्त प्राय जो एनिमल्स मानकर रिकॉर्ड रखा जाए आ प्लांट्स मानकर रिकॉर्ड रखा जाए ताकू रेड डाटा बुक बोली कहा जाए. रेड डाटा बुक इज मेंटेन्ड इंटरनेशनली बाय एन ऑर्गेनाइजेशन. तो ये रेड डाटा बुक रो जो डाटा से थाए इनफॉरमेशन ताकू रखा जाए गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोटे संस्था द्वारा बा संगठन द्वारा. इंडिया ऑल्सो मेंटेन्स रेड डाटा बुक फॉर प्लांट्स एंड एनिमल्स फाउंड इन इंडिया. तो इंडिया रे मध्य से रेकर्ड को रखा जाउछि इंडिया रे जो गुड़ाक एंडेंजर्ड प्लांट्स किंबा एनिमल्स अछंती. नेक्स्ट, माइग्रेशन. माइग्रेशन को हिंदी में प्रवास कहते हैं एंड इन ओडिया प्रवास. या यदि बुझा एक निज स्थान छाड़ी अन्य एक स्थान को जीवाकू माइग्रेशन कहा जाए. द एक्सकर्शन पार्टी देन एंटर्स डीपर इनटू द फॉरेस्ट अंडर द गाइडेंस ऑफ माधव जी. माधव जी के निर्देशन में भ्रमण पार्टी गहरे वन में प्रवेश करती हैं. माधव जी द्वारा जाइथिबा सहित गाइडेंस जाइथिबा पिलामाने एबे एंटर कलेनी गभीर गोटे घंच जंगल भितर को. दे सीट नियर द तावा रिजर्वर टू रिलैक्स फॉर सम टाइम. वे तवा संरक्षित क्षेत्र में कुछ समय आराम करते हैं. से माने ये जो तवा रिजर्वर अच्छी सेठारे यह एक जल भंडार अटे. तवा रिजर्वर तावार जो जल भंडार. तावा इज नेम ऑफ ए रिवर. से रिवर जमती आम महानदी हीराकुद डैम अच्छी. तो ठीक सेमती तावा रिजर्वर से निकट में मैंने रिलैक्स होती पिला बस. देन पहली ऑब्जर्व्स सम ऑफ द बर्ड्स नियर द रिवर. पहली किसी चढ़ई मानू से नदी पाखरे देखिला. माधव जी टेल्स द चिल्ड्रेन दैट दीज आर माइग्रेटरी बर्ड्स. माधव जी पिला बुझेदेले कि ये जो चढ़ई गुड़ाक एगुड़ाक होती माइग्रेटरी बर्ड्स अटंती. These birds have flown here from other parts of the world. विश्वर ये जो पृथ्वीर अन्य अंचल एठाक से उड़ी पलि आसछंती बोली से कहले. माइग्रेटरी बर्ड्स फ्लाई टू फार अवे एरियाज एवरी ईयर ड्यूरिंग ए पार्टिकुलर टाइम बिकॉज ऑफ क्लाइमेटिक चेंजेस. ये माइग्रेटरी बर्ड्स माने तांको निज अंचल छाड़ी आउ एक एरिया को चली जाती वर्षर एक निर्दिष्ट समय कारण जो क्लाइमेटिक जलवायु परिवर्तन जो. They fly for laying eggs as the weather in their natural habitat becomes very cold and inhospitable. एमाने अंडा देवाई पलि आसती कारण से जो अंचल रही था सेठारे इनहस्पिटेबल मीन्स बास अनुपयोगी. माने सेटा बास अनुपयोगी हो जाए. ये जो क्लाइमेट चेंज जो जिते धीरे धीरे क्लाइमेट चेंज होता है अत्यधिक ठंडा जो सेठू पलि आसबे एपट को एवं एठी आसिकी से कारण बेसी ठंडा हो गले सेटा इनहस्पिटेबल होता है बास अनुपयोगी हो जाए पलि आसती. इंडिया एठी पुणी अंडा देवे पुणी पलैबे. बर्ड्स हु कवर लॉन्ग डिस्टेंसेस टू रीच अनदर लैंड आर नोन एज माइग्रेटरी बर्ड्स. एठू जाए अंडरलाइन करवा एटा माइग्रेटरी बर्ड डेफिनेशन. माइग्रेटरी जो बर्ड्स जो मैंने लंबा रास्ता अतिक्रम करके जाइथांती से अन्य एक भूभाग को अन्य एक भूमि को से माइग्रेटरी बर्ड्स बोली कहा जाए. Next, in next video we will continue from recycling of paper. If you are new in our channel, please subscribe our channel and press on bell icon.
Keep learning, stay connected. We will soon meet in a new video. Till then, thank you, bye bye, and take care.